अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, आई एम बैक विद अ ब्रांड न्यू वीडियो। आप लोगों ने क्या अपने कीबोर्ड की टाइपिंग स्पीड करनी है? इसके लिए मैं एक बहुत ज़बरदस्त वेबसाइट लेके आया हूँ जहाँ पे आप गेम खेल के अपनी कीबोर्ड की टाइपिंग तेज़ कर सकते हैं। कुछ ऐप्स होते हैं, कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं, लेकिन उसमें सिर्फ वो चीज़ें सिखाते हैं, उसमें इंटरटेनमेंट नहीं होती। जिस चीज़ में इंटरटेनमेंट आ जाए, मैं कहता हूँ वो इंसान ज़्यादा जल्दी सीख लेता है। तो आज ही हम चलते हैं, ये सीखते हैं कि ये कैसे काम आएगी, और आप लोग भी इसे लाजमी चेक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। हम टैब में आ गए हैं। यहाँ पे आप लोगों ने सर्च करना ZTY.eo, ये मेरा सर्च में, ये आप देख लें। फर्स्ट लिंक आएगा जी टाइप टाइपिंग गेम टाइप टू शो, ठीक है। इस लिंक पे आप लोगों ने क्लिक कर लेना है और सिंपली न्यू टैब पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा, ठीक है। न्यू गेम, सेटिंग, माई स्टेट्स, लोड योर ऑन टेक्स्ट, ठीक है। आप लोगों ने न्यू गेम पे आ जाना है और आप चेक करें कितने मज़े की। यहाँ पे मैं आपको खुद खेल के दिखाता हूँ। ऐसे आप लिखेंगे तो ये वैसे ही शूटिंग कर करके मारती जाएगी, ठीक है। बहुत ईजी है, बहुत मज़े की यार। मैं खुद सुबह से बैठा था को वीडियो बनाने के लिए, इतनी मैंने लेवल्स खेल लिए। आप लोग भी लाजमी खेलें और अपने कीबोर्ड पे टाइपिंग स्पीड करें। भाई साहब बहुत मज़े का है। इसमें लेवल्स आते जाएंगे, आप लोगों ने वेव क्लियर्स करनी है, स्कोर बनाने हैं, ठीक है। देख लें, अभी इतना ध्यान वीडियोस पे नहीं है जितना मैं खेल रहा हूँ। अगर आपने रोकनी है, आपके लेफ्ट पे है 3 डॉट्स, वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं इजीली, और साउंड भी बंद कर सकते हैं, म्यूज़िक भी बंद कर सकते हैं, और रिज्यूम भी आ सकते हैं, बैक टू टाइटल, ठीक है। इस तरह सिंपल है, कोई यानी कि कुछ है नहीं ख़ास इसमें। लोड योर ओन टेक्स्ट पे आप लोग जाएंगे तो अपने आप चीज़ें वगैरह पेस्ट कर सकते हैं, पूरी जो आप लोग को कोई लिखना, पैराग्राफ में लिखना है, कोई वट एवर जो भी दिल जाएगा वो आप यहाँ लिख सकते हैं। लेकिन मैं कहता हूँ कि इनका अपना ही ठीक है। ये सेटिंग में भी आप देख लें, कुछ ख़ास नहीं, म्यूज़िक और वही है। इस माई स्टेट्स में भी कुछ भी नहीं है, नो स्टेट्स फाउंड, प्ले सम मोर, ठीक है। न्यू गेम आप खेल के इजीली आप लोग अपनी टाइपिंग को स्पीड बढ़ा सकते हैं। और ये लाजमी रिकमेंडेशन है जिन्होंने लैपटॉप वगैरह यूज़ करना था। काम के दौरान तो चलो एक स्पीड अलग आ जाती है, लेकिन अगर आप वर्किंग के लिए आप लोग बिगिनर हैं तो ये वेबसाइट आपके लिए बहुत मज़े की है। अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी न्यू वीडियो में, किसी न्यू AI टूल या वेबसाइट के साथ। मुझे इजाज़त दें, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।